रुक जाओ ओए। रात में खर्राटे मारता है और खर्राटे से तेरी बीवी परेशान है। तो सुनो, मैं हूँ दालचीनी, मुझे इस खोलते पानी में डालो और एक ग्लास पिलो। मैं तेरे ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करूंगी और खर्राटे बंद करूंगी। मैं हूँ अदरक, मुझे भी इसमें घिस के डाल दे। मैं तेरे गले के कफ को सुखा दूंगा ताकि तू नाक से नगाड़े ना बजा पाए, समझा? और मैं हूँ इलायची, मुझे भी कूट के इसमें मिला दो। मैं तेरे भारी खाने को पचाऊंगी और तेरे खर्राटे जड़ से खत्म करूंगी रे। लो भीड़ू बन गया खर्राटे खत्म करने का रामबाण टी। अब इसे छान लो और सोने से पहले पी लो।